सिर्फ 15 सेकंड में जानिए कि हमारे चिक्स सबसे अलग क्यों हैं। चूजे खरीदते समय सिर्फ कीमत मत देखिए, उनकी एक्टिवनेस, वैक्सीनेशन, क्वालिटी, हेल्दीनेस ज़रूर चेक करें। हमारे यस पोल्ट्री फार्म के सारे चूजे समय पर वैक्सीनेशन के साथ हैं, पूरी तरह से हेल्दी है और अच्छी ग्रोथ के लिए तैयार किए जाते हैं। अगर आपको भी अच्छी क्वालिटी के देसी चिक्स चाहिए तो वो मुझे संपर्क कर सकता है दिए गए नंबर पर। मेरे यस पोल्ट्री फार्म का एड्रेस रहने वाला है इंदौर हरदा रोड, सुंदरेल।